हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे कोफसील्ड सिरप के बारे में। अच्छी कंपनी का प्रोडक्ट है और इसका कॉम्बिनेशन भी अच्छा है। हम बात करेंगे इसके यूजेस के बारे में, कौन सी बीमारी में यूज किया जाता है। ये सिरप हमारे कितनी भी पुरानी खांसी हो उसमें यूज किया जाता है। जैसे बलगम की खांसी हो, गीली खांसी हो, उसमें भी यूज किया जाता है। जैसे हमारे गले में इन्फेक्शन हो रही हो, फेफड़ों में इन्फेक्शन हो रही हो, उसमें भी यूज किया जाता है। ये बहुत अच्छा सिरप है। इस सिरप का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता। ये सिरप हर मेडिकल पे उपलब्ध मिलेगा। इसकी MRP 90 रुपये है। आपको हर मेडिकल पे 80 रुपये में मिल जाएगा।